ये हमारे पास एक व्हील आया है। इसमें एक बेल्ट का खांचा डलेगा जो हम इसमें अब डालते हैं। ये पहिया हमने मशीन में बांध लिया है। अब हम इसे सीधा करते हैं। ये हमने सीधा बांध लिया है। अब हम इसके अंदर वी बनाते हैं बेल्ट के लिए और इंशाल्लाह इस काम को करने में थोड़ी दिक्कत आ रही है। अब हम सुबह आगे करते हैं इस काम को। ये हमारा काम कंप्लीट हो गया है। इस काम में बहुत दिक्कत आई है हमें जीरी डालने में, जो मेरी मर्जी के मुताबिक नहीं हुआ काम। अब हम इसे उतारते हैं नीचे। अस्सलामु अलैकुम।